ये है गाइस टोटेम का प्राइवेसी स्क्रीन प्रोटेक्टर। लाइक द नेम सजेस्ट, प्राइवेसी टेम्पर्ड ग्लास यूज करते समय सिर्फ आप ही अपनी स्क्रीन का कंटेंट देख पाएंगे। साइड से अगर कोई देखने का ट्राई भी करेगा फिर भी कुछ दिखने वाला नहीं है। और दूसरा डिफरेंस है स्क्रीन के ब्राइटनेस के बीच में। ये काफी हाई क्वालिटी टेम्पर्ड ग्लास है तो टच रिस्पॉन्स, ओलियोफोबिक कोटिंग यूज करने का एक्सपीरियंस काफी सही है, लेकिन फिर भी ओवरऑल ब्राइटनेस जो है यहाँ पे प्राइवेसी टेम्पर्ड ग्लास में कम मिलेगा एज कम्पेयर टू नॉर्मल टेम्पर्ड ग्लास। अभी इसका परफेक्ट डेमोन्स्ट्रेशन शो करने के लिए मैंने आईफोन 13 का ग्लास आईफोन 14 प्रो पे लगाया है, और यहाँ पे ये जो सर्कल है इसमें प्राइवेसी फिल्टर नहीं है, तो आप सर्कल के अंदर का और बाहर का ब्राइटनेस चेकआउट कर सकते हैं। आउटडोर्स में आपको ज्यादा ब्राइटनेस में फोन को इस्तेमाल करना पड़ेगा और इंडोर्स में भी थोड़ा ज्यादा ही ब्राइटनेस यूज होगा। अगर आपके अराउंड बहुत ही ज्यादा क्यूरियस पीपल है जो हमेशा कोशिश करते हैं ये देखने का आप क्या कर रहे हो, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए है।